वीडियो ले रहा हूँ। फोटो भी ले। ये नहीं टच कर सकता। पाइथन रेड स्नैक वो खाली कहने खा ले लो, खा गए उसको निकला या खा गए और एरिया एक अरे मार दे कि तुम्हारा पेड़ में निकल गया। चलो क्या है वो घोसला है? अरे हाँ आदि हाँ तो लोग उसके काम है। सांप आ गया रे, सांप आ गया रे। पढ़ने के लिए चले गए। आप लोग फ्लैश बंद करिए। ये अपना वो सोचू जो हो रहा के अंडे, अरे माँ शतरमुर्ग के अंडे देख कितने बड़े होते हैं। ऐसे अंडा लेके रख दे। ऑस्ट्रिच एग हाँ शतरमुर्ग के अंडे नकली हो सकते या शतरमुर्ग भी इधर घूम रहा होगा। असली है। ये क्या होता है? क्या मालूम, कोई होगा सीढ़ा का नाम। मॉर्निंग ओलिव हो ये कोई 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 आ जा
ये देख वो ग्रे कलर का तोता गजब है यार क्या मजा आया रिलैक्स देख हाथ में दे रहे, हाथ में दे रहे उधर। अरे माँ छी क्या छिपकली लिजर्ड हाथ में दी है। और बोलो देख हाथ में अरे हाथ में देगी वो हाँ मैं नहीं लेने वाला। मैं लूंगा हाँ तो ले लेना। अरे इसको दे। ये